अरे मालकिन, बहुत खांसी आ रही है आपको। अरे रामू, बहुत तेज खांसी आ रही है। मैं आपका इलाज कर दूं क्या? क्या रे? मालकिन, हाँ? फर्श में कांच है तो भागोगी कैसे? मुंह में लंड दे दूंगा तो खांसोगी कैसे? हम जादे क्या करूं रे तेरा? मैं मुझे खांसी आ रही, तुझे मजाक सूझ रहा है? देखो, बंद हो गई ना खांसी। अब एक बार ले भी लो तो परमानेंट इलाज सही हो जाएगा। निकल घर से, जाके मेरे लिए गर्म करके पानी ला। जा रहा हूँ। हम ज्यादा